चाहे आप कोई भी कंपनी का फोन इस्तेमाल करते हो, ये गलती अपने फोन में बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि आपके फोन के स्पीकर की आवाज बहुत कम हो जाती है और आपको लगता है कि आपका फोन का स्पीकर खराब हो चुका है, लेकिन असलियत में ऐसा नहीं होता, क्योंकि सभी मोबाइल कंपनियां अपने फोन में एक ऐसी सेटिंग देती हैं जिससे आप अपने फोन का वॉल्यूम 100% से भी ज्यादा बढ़ा सकते हैं। ये कैसे करना है? आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। वहां साउंड एंड वाइब्रेशन इफेक्ट्स के अंदर कस्टम वॉल्यूम लिमिट की सेटिंग मिल जाती है। इसे ऑन करके वॉल्यूम को थोड़ा सा इंक्रीज कर देना है, जिससे आपके फोन की ओवरऑल स्पीकर साउंड क्वालिटी काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। कहीं ऐसा ना हो कि आप सेटिंग करना भूल जाए, इसलिए इस वीडियो को सेव करके फॉलो कर लो। और हाँ, जिसके सबसे ज्यादा कमेंट्स होंगे उसे मैं 10,000 फॉलोअर्स गिफ्ट करूंगा।